अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी। ये आप देख रहे हैं जैसे कि वन प्लस 5T पाकिस्तान में पहली दफ़ा इसकी अनबॉक्सिंग होने लगी है और साथ इसका ये कार्ड चार्जर है डैश का और साथ ये हैंड फ्री है। ये हम लोग अनबॉक्सिंग कर रहे हैं इसकी। ब्यूटी जी ब्यूटी। साथ में इसका डैश चार्जर और उसकी डाटा केबल और ये मोबाइल। ओह लाइट वेट है यार, फील्स गुड। और ये वन प्लस 5T इस वक्त मेरे हाथ में है और बहुत स्मूथ है और बहुत ही प्यारा हैंडसेट। और ये वन प्लस 5T वालों की तरफ से ये एक ओरिजिनल बैक केस भी है साथ, और ये उसकी बुकलेट और ये पेन एक मौजूद है साथ। और ये टोटल हमारा हैंडसेट हो। ये मैं अब आपको इसका फर्दर व्यू देता हूँ। नाउ वी आर गोइंग टू ओपन इट। सेटिंग्स और स्टार्ट मेन्यू आ गया इसका। यहाँ पे आप चूज़ लैंग्वेज करके फर्दर प्रोसीड कर सकते हैं। सो ये हमने इसकी अनबॉक्सिंग कर दी और जैसे मैं देख रहा हूँ बहुत स्मूथ सेट है ये। कैमरा अलाउ करके वेरी स्मूथ टू यूज़। नीचे से बस स्वाइप करो, नीचे से। ये मेन्यू है इसका। ये अब हम गाड़ी में आ गए और अब ये डैश चार्जर की अनबॉक्सिंग करने लगे हैं। और पहले मैं बता दूं मैं लोकल सिटीज़न हूँ, ये देख लें लोकल हम सब कुछ हैं। और ये हम डैश चार्जर की अनबॉक्सिंग कर रहे हैं और ये बहुत ज़बरदस्त किस्म का डैश चार्जर बनाया हुआ है वन प्लस 5। यार चेक करें आप फील। मतलब आपको हाथ तो पता चलता है यार ये कोई ज़बरदस्त पावर सप्लायर होगा। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम शाहरुख है और अब हम वन प्लस 5T के बारे में एक फाइनल वर्डिक्ट देते हैं कि इज़ इट रिलायबल, हमें ख़रीदना चाहिए कि नहीं ख़रीदना चाहिए। सबसे पहले हम वन प्लस 5T की स्क्रीन के बारे में बात करते हैं कि वन प्लस 5T की जो स्क्रीन है वो 6.01 है। इसके अलावा उसका जो कैमरा है वो 16 मेगापिक्सल है और उसके साथ ये HD कैमरा है। और उसके बाद जो उसकी कहते हैं 8 GB रैम और 128 की स्टोरेज है और वो इस फ़ोन को बेहतरीन और सुपर फास्ट बनाती है। उसके अलावा इसकी बैटरी जो है 33,000 mAh की बैटरी है, जो बेहतरीन ज़बरदस्त बैटरी है और लॉन्ग लास्टिंग है। अगर हम जानते हैं एंड्रॉयड के फ़ोन्स में इतनी अच्छी बैटरी नहीं होती, बट इसकी जो बैटरी है उसकी लाइफ टाइम बहुत ज़्यादा है और आप इसको आराम से गेमिंग पे करके बहुत स्मूथली यूज़ होता है। और इसके अलावा मैं तो यही रिकमेंड करूँगा अपने फ्रेंड्स को कि वन प्लस 5T एक ऐसी लीस्ट एक्सपेंसिव स्टफ़ है जो आपको ज़रूर बाय करना चाहिए। ये ना देखें कि इसका ब्रांड कैसा है, उसकी प्रमोशंस कैसी हैं। अगर आप देखना चाहते हैं वन प्लस 5T इतना चीप क्यों है तो उसका आप उसकी ऑफिशियल साइट पे जाके देख सकते हैं। वो लोग ब्रांड प्रमोशंस बहुत कम करते हैं, डेट्स वाई वन प्लस 5T जो है वो इतना एक्सपेंसिव नहीं है एज़ कम्पेयर टू सैमसंग एंड आईफोन। सो मैं आप लोगों को ये सजेस्ट करूँगा कि अगर आप लोग फ़ोन की ये कहते लेबल नहीं देखते, आप ये नहीं देखते कि वो किस कंपनी का है, जस्ट फ़ोन को एक एज आ इंटरटेनमेंट यूज़ करते हो और फ़ोन में वाकई चाहते हो कि स्पीड हो, आप इंटरटेन हो सको, तो वन प्लस 5T, बल्कि वन प्लस के सारे मोबाइल बहुत अच्छे हैं लेकिन वन प्लस 5T बीस्ट है। फ़ोन में ये बीस्ट है और मेरी तरफ से फाइनल वर्डिक्ट यही है कि गो फॉर दिस वन गाइस। ये बेहतरीन फ़ोन है, बेहतरीन। आप लोग मेरे पेज को ज़रूर लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो।